शराब में किसे पसंद करोगे? मेरी तरह दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और याद रहे, ये काम सिर्फ दूध को पीने वाले ही करेंगे, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। और एक चीज बताता हूँ, अगर आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रिमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर क्लिक करोगे तो ये मैजिक होगा।